आज के चैप्टर। होल में बारूद भरने के तरीके क्या क्या होते हैं। होल में ठसानी से पूर्व शॉर्ट फायर, मतलब होल में बारूद भरने से पहले शॉर्ट फायर क्या काम करता है, ठीक है, इसको देखें थोड़ा सा। तो देखो, सब होल ड्रिल हो चुके हो, मतलब होल को ड्रिल कर चुके हो, ठीक है, ये सब तो पता है। ड्रिल मशीन केवल फेस से हटा लिया गया हो, ठीक है, ड्रिल मशीन को फेस से हटा लिया गया हो, ठीक है। होल को अपने को सही पैटर्न में लगाना है, ठीक है, गहराई ठीक हो, ठीक है, ठीक गहराई में होल किए हो। मशीन कटनी, फेस होल कटने से 15 सेंटीमीटर छोटे होंगे, ठीक है। होल जाम नहीं है, साइज ठीक है, ये सब कुछ नहीं आएगा। होल की दिशा में निशान, ये छोड़ दो, ये तो पता है यार, नॉर्मल चीज है कि मतलब होल में बारूद भरने से पहले, है ना, मतलब क्या क्या करना है, ठीक है, शॉर्ट फायर के काम क्या है, ठीक है। अच्छे से साफ कर देगा होल को, है ना, वहां से सब मशीनों को हटा देगा, ड्रिल मशीन को, ठीक है, प्राइमिंग कार्टिज बना लेगा, लोगों को दूर रहने हटा देगा, है ना। फेस से होल के मुंह पर 18 मीटर के दायरे में गैस, ठीक है। क्वेश्चन एक आता है कि फेस से, है ना, फेस से होल है जहां, वहां से कितने मीटर के दायरे में गैस की जांच करता है, तो 18 मीटर, पहला क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन आता है। मतलब जैसे ये होल है, यहाँ से इधर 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 चारों तरफ 18 मीटर के दायरे में गैस की जांच की जाती है, ठीक है, पहला क्वेश्चन, ठीक है। पूछेगा होल से कितने मीटर के अंदर गैस की जांच करना है, तो 18 मीटर के अंदर गैस की जांच करना है, ठीक है। अगर इसके 18 मीटर के अंदर कोई गैस मिलती है, ठीक है, तो फिर ब्लास्टिंग नहीं की जाएगी, ठीक है। ज्वलनशील गैस या कोई भी गैस मिलती है, ठीक है, पहला क्वेश्चन यहाँ से बना। अगला क्वेश्चन है, कार्टिज की मोटाई में होल कितना बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो उस दिन भी मैं बताया था जब आपको पढ़ा रहा था, ठीक है, एक बार इसमें लिखा है उसको देख भी ले, ठीक है। ये अपना क्या है, कार्टिज है, ठीक है, ये क्या है, अपना होल है पूरा, ठीक है। और यहाँ क्या लिखा है बताते हैं। होल का डायमीटर कार्टिज के डायमीटर से कम कितना होगा, 3 mm अधिक होना चाहिए। बताए थे ना उस दिन, पूछ रहे थे बहुत बार, है ना। और अगर ये पूछेगा सेंटीमीटर में तो क्या लगाओगे, 0.3 सेंटीमीटर, ठीक है। तो mm और सेंटीमीटर में कंफ्यूजन ना हो, ये मैं बता रहा था, ठीक है। तो इतना ध्यान रखेंगे, ठीक है। सकरे होल में कार्टिज फंस सकता है ना, जिसे होल छोटा रहेगा तो उसमें कार्टिज क्या होगा, फंस सकता है, ठीक है। तो ड्रिलर को लोहे के रिंग दिया जाता है जिसका होल कार्टिज की मोटाई 3 mm बड़ा हो, है ना, ठीक है। तो यहाँ से देखो, डीलर को ऐसा दिया जाता है जिसकी, है ना, होल करने के लिए, तो जैसे इस उपकरण से होल करे उसका जो मोटाई है 3 mm बड़ी हो, ठीक है, किससे, होल का डायमीटर कार्टिज के डायमीटर से 3 mm बड़ा रखना है, ठीक है, सीधी बात, सब बात खत्म, ठीक है। क्वेश्चन बनेगा होल का डायमीटर कार्टिज के डायमीटर से कितना बड़ा रखना है, तो 3 mm बड़ा रखना है, ठीक है। और अगर सेंटीमीटर में पूछेगा तो 0.3 सेंटीमीटर, ठीक। दो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बना अपना कि होल से फेस से कितने मीटर में गैस की जांच करना है, 18 कितना सेंटीमीटर में, है ना, सॉरी 18 मीटर में, ठीक है, सेंटीमीटर नहीं। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि कार्टिज को होल के डायमीटर से कितना बड़ा रखना है, ठीक है, कार्टिज के डायमीटर से होल का डायमीटर कितना बड़ा रखना है, तो 3 mm, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, ठीक। अब आगे देखते हैं, इतनी चीजों को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन अपना, भूमिगत कोल माइंस में होल का डायमीटर, देखो कल बताए थे, अंडरग्राउंड माइंस में होल का डायमीटर कितना होता है, 37 mm, ठीक है। और एक्सप्लोजिव मतलब कार्टिज का डायमीटर कितना होता है, उस दिन लिखवाए भी थे सब कुछ, 32 mm लिखवाए थे, है ना। और जिससे करते हैं बर्मा, उसका डायमीटर कितना होता है, 37 mm, ठीक है। तो ये दो चीजों को याद रखेंगे, ठीक है। टोटल लेंथ पूछता है उसकी, तो 195 mm, ठीक। होल साफ करना क्यों जरूरी है, होल में से कोयले का कोई पूछता है होल साफ करना क्यों जरूरी है, तो होल में कोयले से मलबा साफ न करे तो, हम्म, ये तो जरूरी नहीं है, ठीक है, नहीं आएगा, जो जरूरी है उसको बताते हैं। होल में फाट मिले तो क्या करें, जिस होल में फाट मिले उसमें बारूद नहीं भरेंगे, ठीक है, जिसमें भी फाट मिलता है उसमें बारूद नहीं भरना है, ठीक है। ये तो यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा। होल को साफ और फाट जांच के तरीके बताइए, स्क्रैपर ब्रेक डिटेक्टर कैसे प्रयोग करते हैं, अथवा, ठीक है, इसको देख लो थोड़ा सा। स्क्रैपर का ब्लेड मतलब खाप चूरी ऊपर रखते हुए उसे होल के बार बार अंदर बाहर करेंगे, अच्छा ठीक है ना। स्क्रैपर का यूज कैसे करना है, ठीक है, उससे क्या करते हैं, स्क्रैपर क्या अपना एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे क्या पता लगता होल, जिससे क्या है, होल को साफ करते हैं अपन स्क्रैपर से, है ना, होल साफ करते हैं, तरीका क्या है, तो स्क्रैपर को क्या करना है, बार बार होल से अंदर बाहर करेंगे, ठीक है।
ऊपरी भाग का मलबा बाहर निकल आएगा, है ना। फिर ब्लेड को नीचे रखते हुए आगे पीछे सरकाएंगे तो नीचे का भाग भी साफ हो जाएगा, है ना। देखो क्वेश्चन बनेगा, होल को किससे साफ किया जाता है, तो किससे साफ किया जाता है, स्क्रेपर। ठीक है, कोई पूछता है स्क्रेपर क्या है, तो स्क्रेपर क्या है, होल साफ करने का एक क्या है, तरीका है ना। स्क्रेपर से होल साफ करने का एक तरीका है ना। ठीक है, अंदर बाहर करके उसको मलबे को साफ किया जाता है स्क्रेपर से, है ना। ठीक है, फिर ब्लेड को नीचे, फिर ये तो लिखा हुआ है ना, नुकीला भाग हाथ में मल में हो जाएगा। ऐसी ही जांच नुकीले भाग के नीचे और फिर दोनों बगल रखकर करेंगे, तब होल में जगह ब्रेक डिटेक्टर को नोक प्रचोक छुआते हुए घुमाएंगे लंबाई। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इतनी चीजें याद रखेंगे। आगे देखते हैं, होल के अंदर छोर पर फाट हो तो कैसे मालूम होगा। ठीक है, होल के अंदर, ठीक है, अगर क्या अंदर छोर पे फाट हो तो कैसे पता करेंगे, तो होल के अंदर छोर पर फाट हो तो ब्रेक डिटेक्टर से पकड़ में नहीं आएगा, है ना। इसीलिए उसे सील करने के लिए बारूद भरने से पहले एक गोला माटी ठांस देते हैं। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा कि होल के अंदर छोर पे फाट हो तो कैसे मालूम करेंगे, तो कैसे मालूम करेंगे, गोला माटी उसके अंदर डाल देंगे, है ना, ढांस देंगे। अब इसको छोड़ दो, ब्रेक डिटेक्टर कम से कम कितने चौड़े फाट पकड़ सकता है, अगला क्वेश्चन आएगा, ब्रेक डिटेक्टर से कितने चौड़े फाट को पकड़ा जा सकता है, तो आंसर लगाएंगे कितना, 3 mm। ठीक है, लिख लेंगे, ब्रेक डिटेक्टर से कितना चौड़ा फाट, तो 3 mm। अगला क्वेश्चन लिख लेंगे। ठीक है, ब्रेक डिटेक्टर से कितने चौड़ा फाट, तो 3 mm, है ना। ठीक है, इसको देख लेंगे, ब्रेक डिटेक्टर से कितने, लिख लेंगे। ठीक है, ब्रेक डिटेक्टर से कितना चौड़ा फाट पकड़ सकते हैं, तो 3 mm का चौड़ा फाट। ठीक है, अगला देखते हैं क्या क्वेश्चन बनेगा, होल में बारूद भरने और ढांसने का तरीका बताइए। ठीक है, मतलब होल को चार्ज और स्टेमिंग का तरीका बताना है। ठीक है, कैसे करना है। ठीक है, तो चार्जिंग से पहले होल चेकिंग, सफाई, क्रैक जांच, गैस पूरी करेंगे। ठीक है, होल को चार्ज करने से पहले उसकी जांच कर लेंगे, अंदाजा करके कितने कार्टिज लगेंगे। ठीक है, अंदाजा कर लेंगे, जितने कार्टिज लगेंगे उतने निकाल कर बक्से बंद कर देंगे। ठीक है, जितना यूज करना कार्टिज सिर्फ उतना ही लेंगे, फिर बक्सा को बंद कर देंगे। प्राइमिंग कार्टिज को बनाएंगे। ठीक है, होल में एक गोला माटी डालकर जोर से ढांसेंगे। ठीक है, फिर बारूद का एक एक कार्टिज होल के मुंह में रखकर स्टेमिंग रोड, एक रोड आती है, ठीक है, स्टेमिंग रोड, ठीक है, द्वारा हल्के से अंदर डालेंगे। ठीक है, रोड के द्वारा प्राइमिंग कार्टिज सबसे बाद इस तरह की डिटोनेटर का पैदा अन्य कार्टिज की तरफ हो। ठीक है, प्राइमिंग कार्टिज को सबसे बाद में डालेंगे। ठीक है, होल में 2-3 गोला माटी डालेंगे, डिटोनेटर की तारों को एक हाथ से होल के ऊपर किनारे पकड़ेंगे, दूसरे हाथ से स्टेमिंग रोड द्वारा गोला माटी हल्के से ढांसेंगे, अन्य गोला माटी डालते हुए क्रमांश अधिक जोर से होल का मुंह तक जाम कर देंगे। ठांसे हुए भाग की लंबाई 45 सेंटीमीटर से कम नहीं होगी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आएगा, होल में जो अपन गोला माटी डालते हैं, ठीक है, उसकी लंबाई कितनी होगी, तो 45 सेंटीमीटर से कम नहीं होगी। ठीक है, दिया हुआ है, फंसे हुए भाग मतलब जितने में भरा हुआ रहता है वो 45 सेंटीमीटर से अधिक नहीं होगा। ठीक है, अपना ये क्या रहता है, डेटोनेटर, ये स्टेमिंग रोड है, इससे ठांसते हैं, है ना, अंदर की ओर, है ना। ये क्या है, अपना गोला माटी है। ठीक है, दिख रहा है बारूद चार्ज करने का तरीका, है ना, रॉड से इसको क्या है, अंदर की ओर डालते हैं, है ना, स्टेमिंग रोड से। ठीक है, ये डेटोनेटर की वायर है यहाँ, है ना, ये क्या है अपना, यहाँ पे लास्ट में क्या है, गोला माटी, है ना। तो बोल रहा है ठांसे हुए भाग की लंबाई कितनी होगी। ठीक है, जितना अंदर की ओर डाला गया है, ठांसा गया है, उसकी लंबाई कितनी होगी, 45 सेंटीमीटर से कम नहीं होगी। ठीक है, ये नहीं कि ऊपर ही छोड़ दे, है ना, 45 सेंटीमीटर। तीसरा क्वेश्चन बन गया। अगला देते हैं, चार्जिंग स्टेमिंग समय डिटोनेटर के तार को होल के ऊपर तरफ पकड़ कर क्यों रखते हैं, है ना। जब अपन चार्जिंग स्टेमिंग करते हैं उस समय डिटोनेटर के तार को होल के ऊपर तरफ पकड़ के क्यों रखते हैं,
है ना। चार्जिंग स्टेमिंग के समय डेटोनेटर के तार को ऊपर पकड़ कर रखेंगे तो वह कटेगा, टूटेगा नहीं, है ना, अन्यथा मिस फायर हो जाएगा, है ना, इसलिए अपन उसको ऊपर रखते हैं। ठीक है, इससे क्वेश्चन नहीं आएगा। होल छोड़ दे यार, प्राइमरी पार्टी के पहले गोला माटी क्यों डालते हैं, इसे छोड़ दे। होल में जरूरत से ज्यादा कम बारूद हो तो क्या खतरा है, क्वेश्चन आता है। तो फूंका होल, अधिक कंपन, रूफ सपोर्ट डैमेज, अधिक कोल डस्ट। ठीक है, होल में जरूरत से अगर कम बारूद रहेगा तो कोल डस्ट होगा ज्यादा, है ना, रूफ सपोर्ट डैमेज हो सकता है। ठीक है, अगला है होल में गोला माटी क्यों ठांसते हैं। तो होल में गोला माटी इसलिए ठांसते मतलब इसलिए डालते हैं कि आवाज होने पर बनने वाली गैस आसानी से होल से बाहर ना निकले, है ना, मतलब जब आवाज मतलब जब फटेगा तो जो गैस बनेगी वो आसानी से बाहर ना निकले, है ना। फूका होल मतलब होता है ब्लोन आउट ना हो, है ना, ब्लोन आउट का आगे बताएंगे। बारूद की अधिकतम ताकत माल तोड़ने में लगे इसलिए डालते हैं। गैस विस्फोट का खतरा ना हो इसलिए भी अपन डालते हैं। ब्लोन आउट शॉट अधिक जानकारी के लिए अपन 10 चैप्टर में पढ़ेंगे, फिर ब्लोन आउट शॉट क्या है आज ही पढ़ेंगे। ब्लास्टिंग में गैस का तापमान बहुत ऊंचा होता है। होल के बाहर ज्वलनशील गैस मीथेन या गर्म गैस मौजूद हो तो विस्फोट हो सकता है। ठीक है, इसी चीजों को ध्यान रखेंगे। जरूरी वो यही बताएंगे, ठीक है, बाकी छोड़ देंगे। वाटर एम्प्यूबल क्या होता है, उसके प्रयोग के फायदे बताए, है ना, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। पानी से भरी पीवीसी थैली जो कोयले की ब्लास्टिंग में स्टेमिंग के काम आती है उसे वाटर एम्प्यूबल कहते हैं। ठीक है, समझ में आया। पानी से भरी जो थैली रहती है, ठीक है, कोयले की ब्लास्टिंग में जो काम आती है उसे अपन क्या कहते हैं, वाटर एम्प्यूबल कहते हैं। अनुमोदित प्रकार के वाटर एम्प्यूबल डिग्री 2 और 3 में कुछ खानों में सॉलिड ब्लास्टिंग में प्रयोग होते हैं। 1.5 मीटर तक के होल में 38 सेंटीमीटर का एक एम्यूमल लगता है। क्वेश्चन बनेगा 1.5 मीटर के होल में कितने सेंटीमीटर का एम्यूमल लगता है, तो 38 सेंटीमीटर की एम्यूमल लगता है। ठीक है, सॉलिड ब्लास्टिंग के दौरान एम्प्यूमल में पानी फेस के नजदीक विशेष प्रकार के पंप से भरा जाता है ना। जो पानी भरते हैं अपन तो पंप से भर। होल के पहले गोले माटी फिर बारूद काटिज के वाटर एम्प्यूर डालकर बाहर से, सब ऐसे है। ठीक है, ब्लास्टिंग में बनने वाली धूल करीब 50% घट जाती है। ठीक है, ऐसा करने से इसके फायदे क्या है, तो ब्लास्टिंग में जो धूल बनेगी 50% घट जाएगी। ठीक है, पानी बदल कर ब्लास्टिंग गैस हो। ठीक है, इससे क्या क्वेश्चन बनता है। ठीक है, क्या होता है, तो ये क्या होती है, पानी की थैली होती है जो अपन सॉलिड ब्लास्टिंग में यूज करते हैं, सेकंड और थर्ड डिग्री माइंस में। ठीक है, अगला क्वेश्चन बनेगा कि 1.5 मीटर गहरे होल में, ठीक है, कितने कितने सेंटीमीटर का वाटर एम्यूमल लगता है, तो याद रखेंगे 38 सेंटीमीटर का। ठीक है, दो क्वेश्चन को याद रखें। आगे देखते हैं, एक होल में दो प्रकार का बारूद या दो साइज के कार्टिज डाल सकते हैं, क्वेश्चन आएगा कि नहीं। ठीक है, तो अपन नहीं डाल सकते हैं। किसी भी होल में एक ही डाई मीटर का तथा एक ही तरह का बारूद ही डाला जाएगा, समझ में, अलग अलग डालेंगे तो मिस फायर हो जाएगा। कार्टेज की लंबाई वजन अलग हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इसके कहने के लिए छोटा बड़ा हो सकता है कार्टेज। ठीक है, पर अलग अलग कंपनी के नहीं रहेंगे। जैसा एक कार्टिज 100 ग्राम का है, दूसरा 200 ग्राम का। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हर बारूद का गुण धर्म अलग होता है, ठीक है, मतलब हर बारूद के काम अलग होते हैं। ठीक है, दो तरह के बारूद डालने से कुछ कार्टिज अनजले छूट सकते हैं ना। दो तरह के अगर बारूद डालेंगे तो मिस फायर हो सकता है। ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन आता है कि क्या दो तरह के बारूद अपन यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कार्टिज को तोड़कर होल में डाल सकते हैं कि नहीं, तो नहीं। ठीक है, कार्टिज को तोड़कर होल में नहीं डालना है। ठीक है, नॉर्मल कोनोर क्वेश्चन है। ठीक है, यहाँ कुछ जरूरी नहीं है। फिर क्या है, होल में प्राइमिंग कार्टिज किस स्थिति में रहेगा, इसको देख लेते हैं। होल में प्राइमिंग कार्टिज किस स्थिति में रहेगा। ठीक है, जहाँ पे अपन तत्कालीन डेटोनेटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तत्कालीन मतलब क्या होता है, अभी बताए थे, इंस्टेंटेनियस डेटोनेटर। ठीक है, इंस्टेंटेनियस डेटोनेटर प्रयोग करते हैं। ठीक है, दो टाइप के डेटोनेटर होते हैं, उस दिन पढ़ाए थे। ठीक है, एक डिले होता है और अपना क्या होता है, इंस्टेंटेनियस, है ना। फिर डिले भी अपने दो टाइप के होते हैं, शॉर्ट डिले, लॉन्ग डिले। ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है क्वेश्चन कि होल में प्राइमिंग कार्टिज किस स्थिति में रहेगा।
ठीक है, किस तरह का रहेगा। तो जहाँ पे अपन मतलब तत्कालीन डेटोनेटर मतलब क्या होगा, इंस्टेंटेनियस डेटोनेटर का यूज करते हैं, वहां पे प्राइमिंग कार्ट्रिज ऐसा डाला जाएगा कि डेटोनेटर का पैदा होल के अंदर तरफ हो। ठीक है, समझ में आ रहा है, मतलब डेटोनेटर का जो पैदा रहेगा वो होल के अंदर तरफ हो। ठीक है, और लीड मतलब होता है तार, तार क्या हो, बाहर की तरफ हो। ठीक है, अगर अपन इंस्टेंटेनियस डेटोनेटर का यूज करते हैं, ठीक है, तो वहां पे प्राइमिंग कार्ट्रिज कैसा रहेगा, तो उसका पैदा अंदर की तरफ और तार बाहर की तरफ। ठीक है, और अगर अपन डिले डेटोनेटर का यूज करते हैं तो उसका पैदा बाहर की तरफ और तार जो रहेगा, समझ में आ रहा है, दिया हुआ है। ठीक है, सिंपल समझा देते हैं, डेटोनेटर का पैदा होल की बाहर की तरफ और लीड तार वह सिरा अंदर तरफ होगा। ठीक है, इसी को उल्टा, उसे उल्टी भार का तारीफ पे। ठीक है, दोनों अवस्थाएं अन्य कार्ट्रिज डेटोनेटर के पैदा की ओर ही रहेगी। ठीक है, सीधी मार का तरीका, उल्टी मार का तरीका, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। डायरेक्ट व इनवर्स डिटोनेटर, ठीक है, यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं है, छोड़ दें इसको। जितना बताए उतना लिख लेंगे, दूरी यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। कोयले में होल में अधिक से अधिक कितना बारूद दे सकते हैं, पहला क्वेश्चन आएगा। ठीक है, क्या आएगा, कटनी व फेस में, मतलब फेस में जब अपन बारूद डालते हैं। ठीक है, क्वेश्चन लिख के आएगा फेस में, फेस में कितना प्रयोग करना है, काटनी वाले फेस में, है ना, समझ में आ रहा है। तो दिया रहेगा P1 कितना डालेंगे, 790 ग्राम। ठीक है, और P2 कितना डालना है, 1000 ग्राम। दो क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, सॉलिड ब्लास्टिंग का पूछता है। ठीक है, सॉलिड ब्लास्टिंग में अपन किस टाइप का बारूद प्रयोग करते हैं, तो P5। ठीक है, तो सॉलिड ब्लास्टिंग अगर फर्स्ट डिग्री में पूछेगा तो उतनी नहीं बताए थे, 1000 ग्राम। ठीक है, सेकेंड और थर्ड डिग्री में पूछता है तो 565 ग्राम। तो ये चार क्वेश्चन को लिख लें। ठीक है, कितना बारूद डालना है, तो फेस फेस में कितना डालना है, कटनी वाले फेस में। ठीक है, फर्स्ट डिग्री है तो 790 ग्राम। ठीक है, सेकंड डिग्री है तो 1000 ग्राम। ठीक है, वही सॉलिड ब्लास्टिंग में फर्स्ट डिग्री है तो 1000 ग्राम। ठीक है, और सेकंड डिग्री है थर्ड डिग्री में 565 ग्राम। ठीक, तो यहाँ से इतने क्वेश्चन हुए। बारूद भरने का तरीका समझा हमने, कैसे बारूद को भरना है। ठीक है, आवाज करने का तरीका भी था उसमें। फायर पूछता कौन सा रेगुलेशन, तो 204। अब इसके अंदर क्या क्या है बताते हैं सब कुछ, इसको ध्यान से सुनेंगे, इससे अच्छा क्वेश्चन बनेगा। सबसे पहले मिस फायर क्या होता है इसको समझे। होल किए हमने, बारूद भरा, ठीक है, किसी कारण बस ये ब्लास्ट नहीं हुआ। ठीक है, बारूद इसे में क्या हुआ, छूट गया, उसको अपन क्या कहते हैं, मिस फायर। ठीक है, ठीक है, अब इसकी क्या कंडीशन है आगे देखते हैं, कैसे मिस फायर ना हो, क्या सावधानियां लें। ठीक है, कैसे कैसे करें तो मिस फायर ना हो। ठीक है, इसमें कंडीशन है मिस फायर ना, उसके लिए मिस फायर किसे कहते हैं तो अभी बता दिए, एक बार और देख लेते हैं। ब्लास्टिंग करने पर जो होल मिस हो जाता है ना, ब्लास्टिंग जैसे अपन करें और वो होल क्या हुआ, ब्लास्ट नहीं हुआ, बारूद उसी में रह गया, उसको अपन क्या कहते हैं, मिस फायर। मिस फायर क्यों होता है, ठीक है, कारण तो चार्जिंग में कमी है ना, जब अपन चार्जिंग करते हैं होल को साफ नहीं करते, कनेक्शन में गड़बड़ी कर देते हैं, कनेक्शन सही नहीं करते, केबल का दोष मतलब केबल खराब रहता है कभी कभी, है ना, एक्सप्लोडर में खराबी रहती है कभी कभी, एक्सप्लोडर के कारण भी मिसफायर होता है। ठीक है, बारूद या डेटोनेटर खराब रहे, इस कारण भी होता है। ठीक है, तो ये 5-6 कारण है मिसफायर होने के, इसको याद रखें, अगर कभी इंटरव्यू वगैरह हो पूछ दे तो याद रखिएगा, है ना। आगे देखते हैं, मिसफायर ना हो उसके लिए क्या उपाय करेंगे। आवाज कट रही, मिस, हाँ, मिस, अच्छा, मिस फायर ना हो, हेलो, अभी तक आए, आगे देखते हैं, आवाज आ रही है, करें, मिस फायर ना हो इसके लिए क्या, एक्सप्लोडर की जांच कर ले। ठीक है, वो होल को साफ कर ले बढ़िया से, कनेक्शन को बढ़िया देख ले, डेटोनेटर को चेक कर ले। ठीक है, एक राउंड में एक ही डेटोनेटर का प्रयोग करें, है ना, ये सब है कंडीशन। एक्सप्लोडर की चाबी घुमाने पर ब्लास्टिंग नहीं हुई तो क्या करें, क्वेश्चन बनेगा कि एक्सप्लोडर की चाबी घुमाए और ब्लास्टिंग नहीं हुई। ठीक है, पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि एक्सप्लोडर की चाबी घुमाए ब्लास्टिंग नहीं हुई तो उसके कितने मिनट तक रुकना है। क्वेश्चन पहला, कितने मिनट तक रुकना है, समझ में आ रहा है, 5 मिनट तक रुकना है। ठीक है ना, पहला क्वेश्चन। ठीक है, अगर मिस फायर हो जाए तो फिर आधा घंटे बाद ही जाना है। ठीक है, पर अगर चाबी घुमाए, ठीक है, और अगर वो एक्सप्लोडर काम नहीं किया, ठीक है, तो 5 मिनट रुकना है। ठीक है, फिर रुकने के बाद क्या करना है, देखें,
केबल खोलेंगे, 5 मिनट रुकेंगे, केबल डेटोनेटर कनेक्शन चेक करेंगे ठीक है कि नहीं, है ना। अगर ठीक नहीं, ठीक करेंगे। यदि अभी ब्लास्टिंग नहीं होती है तो अन्य ठीक एक्सप्लोडर से ब्लास्ट मतलब दूसरे एक्सप्लोडर से ब्लास्टिंग करेंगे, ठीक है। अगर अब भी नहीं होगी तो कोई होम सील हो जाए, होल मतलब सील हो जाए, तो मिस फायर छुड़ाने की प्रक्रिया अपनाएंगे, ठीक है। यही सब कंडीशन है। तो इसमें एक क्वेश्चन याद रखेंगे, ये वाला, मिस फायर को छुड़ाने का तरीका बताइए, मतलब मिस फायर ना हो इसके लिए क्या तरीका है, ठीक है। तो नॉर्मल देख लें, मिस फायर होने पर माइनिंग सरदार को खबर करेंगे। अगर मिस फायर हो जाता है तो शॉर्ट फायर माइनिंग सरदार को बताएगा। फेस के सब रास्तों को फेंसिंग लगाएंगे, ठीक है, ताकि वहां कोई जाए ना, है ना। उसमें फेंसिंग लगा देंगे, लिख देंगे खतरा है। उस जगह मिस फायर छुड़ाने के अलावा कोई अन्य काम नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब जब तक मिस फायर खत्म न कर जाए तब तक कोई काम नहीं करेंगे। अपने सामने रिलीविंग होल लगाएंगे। क्वेश्चन बनेगा रिलीविंग होल कितने उसमें लगाना है, ठीक है। मिस होल के समांतर उतना ही गहरा होल, उससे कम से कम 30 सेंटीमीटर दूरी पे। क्वेश्चन आ गया, मिस होल मिस सॉरी कौन सा होल लगाना, रिलीविंग होल। जैसे ये यहाँ पे मिस फायर हो गया, ठीक है, तो इससे कितनी दूरी पे, 30 सेंटीमीटर की दूरी पे उतना ही गहरा यहाँ पे होल करेंगे, रिलीविंग होल। समझ में आ रहा है। क्वेश्चन बनेगा रिलीविंग होल कितने सेंटीमीटर पे, तो 30 सेंटीमीटर की दूरी पे लगाएंगे। रेगुलेशन में भी यही दिया हुआ है, ठीक है। तो रिलीविंग होल कितने सेंटीमीटर दूरी पे, 30 सेंटीमीटर की दूरी पे, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, में पूछेगा तो बदल लेंगे, ठीक है। तो रिलीविंग होल लगाने से पहले मिस फायर होल के सॉकेट की लकड़ी का ये सब छोड़ दो, बस ये याद रखो कि रिलीविंग होल कितने सेंटीमीटर में, तो 30 सेंटीमीटर, और कुछ नहीं, ठीक है। मिस होल के डिटोनेटर की तार सर्किटिंग केवल अन्य, और कोई जरूरी क्वेश्चन नहीं है। मिले हुए कार्टेज डिटोनेटर को मैगजीन में जमा करेंगे, ठीक है। जो भी मिलेगा कार्टेज और डिटोनेटर उसको मैगजीन में जमा कर देना है। इतना चीजें याद रख। तो यहाँ से बहुत जरूरी क्वेश्चन बन के आया है, रिलीविंग होल कितने सेंटीमीटर पे क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे 30 सेंटीमीटर पे, ठीक है, लगाना है। आगे देखते हैं शिफ्ट खत्म होने मिस फायर न छुड़ाया जा सके तो, ठीक है, फेंसिंग वगैरह कर देना है। देखो अगर मिस फायर हो जाए, नॉर्मल भाषा में बताओ, फेंसिंग कर देना है, ठीक है। वहां पे रिलीविंग होल लगा के दूसरा काम और कोई नहीं करना है जब तक मिस फायर ठीक ना हो, ठीक, कोई वहां जाए नहीं। रिलीविंग होल लगा देंगे 30 सेंटीमीटर में, ठीक है। मिस फायर को ठीक करेंगे, फिर ही वहां कोई जाएगा। सरदार को खबर करेंगे मिस फायर हो गया है, ठीक है। बस यही सब चीजें हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब और कुछ जरूरी नहीं है। जहां बेल्ट कन्वेयर प्रयोग होता है वहां मिस फायर वाला टूटा माल सरफेस पर कैसे लाएंगे, इसको छोड़ दो, ये नहीं आएगा। जब एक राउंड में एक से अधिक होल ब्लास्ट किए जा रहे हैं तो मिस फायर किसे कहेंगे। हाँ, इसको थोड़ा देखते हैं, क्वेश्चन बनता है यहाँ से, है, ठीक है। पहला क्वेश्चन, उसके समांतर समान लंबाई का कम से कम 30 सेंटीमीटर में रिलीविंग होल लगाएंगे। ये तो हम बता चुके हैं। हाँ लिखे, यदि सर्किट टेस्टिंग में मिसफायर होल पकड़ में आता है तो दो तरीके होंगे। जब तत्कालीन गए हैं, इसको छोड़ दें। सॉलिड ब्लास्टिंग में मिसफायर कैसे, हाँ ये क्वेश्चन को देखते हैं। सॉलिड ब्लास्टिंग कर रहे हैं और अगर मिसफायर हो जाता है, अरे यार, जहां मशीन है ना। अपना क्या है, अपन अंडरग्राउंड में दो टाइप के पैटर्न यूज करते हैं, बेज कट और फैन कट। सॉलिड ब्लास्टिंग में बेज कट पैटर्न का यूज करते हैं, क्लियर है। अब बेज कट क्या होता है और फैन कट क्या होता है। अपना क्या होता है, आगे हम फैन कट बताते हैं। यहाँ पे अपना है, यहाँ पे कोई सामान रखा है, हम चाहते हैं कि कोयला इसके ऊपर ना गिरे, है ना। पूरा कोयला एक ही साइड में गिरे, है ना, इधर साइड में ना जाए, पूरा कहाँ जाए, इस साइड में जाए, एक ही डायरेक्शन में। तो अपन वहां कौन सा पैटर्न यूज करते हैं, फैन कट, क्लियर है। कोई अगर सामान रखा हुआ है तो ये एक ही डायरेक्शन में जाता है, यूनि डायरेक्शन, है ना। ये एक ही डायरेक्शन में इसको ऐसे ब्लास्ट करते हैं, समझ में आया। इस टाइप के पैटर्न को अपन क्या कहते हैं, फैन कट। अब बेज कट कैसा होता है, ये कैच, हाँ, पूरा कोयला जो है एक ही उसमें आया ना। कोई पूछता है फैन कट क्या है, बताएंगे आपके, जैसे ये हमारा फेस है, यहाँ सामान रखा हुआ है कुछ, है ना, जैसे बता दिए उसको बना के, यहाँ सामान रखा हुआ है, ठीक है। उसकी डायरेक्शन बता दिए कि ऐसी होती है, एक ही डायरेक्शन इधर ही, या फिर इधर रखा हुआ है तो इधर, एक ही डायरेक्शन में, है ना। तुम बता दिए सामने यहाँ सामान है और पूरा कोयला हम चाहते हैं एक ही, मतलब पूरा जब ब्लास्ट करे तो इधर ही साइड गिरे, उसके ऊपर ना गिरे। उसके लिए अपन कौन सा पैटर्न यूज करते हैं, फैन कट, ठीक, खत्म बात। ठीक, अब आते हैं बेच कट। बेच कट कोई पूछता है किस आकार में होता है, इसे कैंची आकार का,
ठीक है, जैसे कैंची होती है यूं। ये ऐसा क्यों होता है? तो जैसे ये अपना लगा है, एक मिनट, मेरे पास फोटो भी है, भेज दूंगा। यहाँ पे हमने लगाया 1 2 3, कहीं कहीं 12 होल का पैटर्न चलता है ना, कहीं कहीं 10 होल 8 होल माइंस के हिसाब से देखे होगे। जब खदान के अंदर जाते हैं तो बाहर लिखा रहता है कि हाँ कौन सा पैटर्न चल रहा है, 12 होल का, 10 होल का, है ना। हम बता के दिखाते हैं 12 होल का। इसी होल है 1 2 3 4 5 6 हो गए ना, 7 8 9, और एक और ले लो 10 के ब्लोन आउट के कारण क्या क्या है। ठीक है, तो आप बड़े अच्छे से बता सकते हैं क्या कारण है। पहला क्या है, स्टेमिंग कम या ढीला। ठीक है, स्टेमिंग जो अपन करते हैं उसको कम कर देते हैं, ढीला कर देते हैं। ठीक है, बारूद जरूरत से ज्यादा या जरूरत से कम, मतलब या जितनी चाहिए उससे ज्यादा भर देते हैं या कभी उससे कम भर देते हैं। ठीक, अगला क्या है, होल को गलत क्रम में ब्लास्ट करना। बताए ना, होल को गलत क्रम में ब्लास्ट करना, है ना। तो ये सब क्या कारण हो गए हैं ब्लोन आउट शॉट के। आज पूछ रहे थे आप क्लास शुरू होने से पहले ब्लोन आउट शॉट क्या है। अब कोई दिक्कत है ब्लोन आउट समझ में? तो ये सब कारण हो गए। ब्लोन थ्रू समझ में आ गया, है ना। एक जगह दूसरी जगह क्या होना, बारूद का पार हो जाना, है ना। बारूद आर पार निकल जाना, ये यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखो। ठीक है, दूसरी ओर से चला हुआ फेस, है ना। इस फेस से उस फेस तक में पार हो जाना, है ना। उसे अपन क्या कहते हैं, ब्लोन थ्रो कहते हैं। ठीक है, ब्लोन आउट क्या हुआ, बारूद का बाहर आके फटना, ब्लोन आउट। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ब्लोन थ्रो से होने वाली दुर्घटना कैसे रोक सकते हैं, ये क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। कैसे रोक रोक सकते हैं, जब ब्लास्टिंग फेस किसी अन्य फेस गैलरी के 10 मीटर के अंदर आ जाए तो ओवरमैन माइनिंग सरदार को शॉर्ट फायरर को सचेत करेंगे। देखो क्वेश्चन बनेगा कि जब ब्लास्टिंग फेस दूसरे फेस के कितने मीटर के अंदर आ जाए, ठीक है, तो शॉर्ट फायरर माइनिंग सरदार शॉर्ट फायरर को बॉन्डिंग देगा, तो 10 मीटर के अंदर। ठीक है, ब्लास्ट। ठीक है, जब क्या होगा, एक फेस दूसरे फेस के अंदर आ जाए, है ना, दिया हुआ ना। ब्लास्टिंग में फेस किसी अन्य फेस या गैलरी, है ना, एक फेस दूसरे फेस के 10 मीटर के अंदर आ जाए, या एक गैलरी या दूसरे गैलरी के 10 मीटर के अंदर आ जाए। ठीक है, तो क्या करेगा माइनिंग सरदार शॉर्ट फायरर को वार्निंग देगा। ठीक है, कि हाँ सावधानी बरतें। समझ में आया? नहीं तो क्या हो सकता है, ब्लोन थ्रो हो सकता है, इस पार से उस पार जा सकता है ना, 10 मीटर के अंदर आ जाता है जब। तो चार्जिंग कार शुरू होने से पहले माइनिंग सरदार उसे दूसरे फेस या गैलरी से लोगों को हटाकर फेंसिंग कर देगा। ठीक है, जब चार्जिंग कार शुरू होगा तो माइनिंग सरदार वहां के लोगों को हटा के फेंसिंग करके दूसरे उसमें लगा देगा। ओवरमैन माइनिंग सरदार शॉर्ट फायर सलाह करके तय करेगा कि ठीक है संतरी कहाँ पर लगाया जाए। शॉर्ट फायरर उसी अनुसार लगाएगा, उसके पास उतने ही व्यक्ति नहीं है तो ओवरऑल उसे फेस वर्कर से चुने गए व्यक्ति। ठीक है, देख लेते, कुछ क्वेश्चन तो नहीं है। सब ठीक होने पर शॉर्ट फायरर वहां लोगों को काम करने की अनुमति देगा। उपरोक्त तरीका हर ब्लास्टिंग में अपनाया जाएगा जब तक कि दोनों फेस ज्वाइन ना हो जाए। ठीक है, तो इतना डीप नहीं याद रखना है, एक चीज बस याद रखना है। क्वेश्चन क्या है ज्यादा जो जरूरी, कि कब रखना है। तो जब एक फेस दूसरे फेस के 10 मीटर के अंदर आ जाए, या एक गैलरी दूसरे गैलरी के, तब फिर अपन को क्या करना है, सामान्य सरदार शॉर्ट फायरर को वार्निंग देगा। ठीक है, पूछे कितने मीटर के अंदर आ जाए, तो 10 मीटर के अंदर आ जाए। ठीक है, तब भी ब्लो थ्रो होने का दुर्घटना हो सकती है। ठीक है, तो 10 मीटर के अंदर आए तभी उसको क्या कर देना है, रोक दिया। ठीक है, ब्लोन थ्रो हो गया, ब्लोन आउट हो गया।